آداب ناظرین تو چھو وچھن گلستان نیوز 4:30 بجے کوشر خبر نام ہے چھس بگاو ہر کچھ تو دس خدمت اس من حاضر تو پی چھو خبرن ہن تفصیل بلوچستان پاکستان سندر چھو کی سے خود کوش دما قسم من 50 خود زیادہ نفر فوت سپدمی تیل زن قریب اکھت نفر چوک در چھ سپدمی ون چیون زی بلوچستان کے سا مستونگ علاقہ سمن چھو آز ملاد کس موقع پہ مسجد نبر کن اک خودکش دماغ سپودمت یم سیت مسجد شریف از نقصان واتنا سلاو دوونزہ نفر ونیک تان مار سپد یل زن اکھت کھوت زیادہ نفر چوک در سپدمی دماغ گھسن پتہ مقامی لوک پولیس رضاکار تنظیمو طرف بچاو کاروئی شروع آمت کرنے تو یا دوران زخمی نفر اسپتال داخل کرنے یا دوران اسپتال انتظامیہ طرف ون چیون زی زخمی من کینسن ہز حالت نوزک تو خدش چیون ظاہر کرنے زی مرن والن ہندس تعداد من سپدی اضافہ دروس عالمس من ربیع الاول ولادت با سعادت حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منانے یوان تو ات سلسلس من مذہبی رہنما طرف سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن سیرت پاک گوشتر نام سے جمع کشیر اندر یدوئی رات رات دوران مسجد خانقاہن اندر شب خونی یا دوران درگاہ حضرت بل سری نگرس من ساری کھوت بڑ تقریب منعقد سپز تچو آثار شریف کے علاش پورہ مکھامہ بیروا جناب صاحب سورا پنجورا شپین سمیت مختلف جائن پیٹ سیرتی مجلسن ہند تانز آمت کر زن آز دہی دہس جموں کشیر ہندن مختلف علاقن پیٹھ ملاد کے جلوس تہ برآمد سپ درگاہ حضرت بل سری نگرس من آو پریت نماز پت آز موئی مقدس چ زیارت کر یپریو کعبہ مرگ انت ناگس من نماز جمعہ ادا کرنے پتہ موئی مقدس زیارت کرنے یا دوران لکن ہند بڑ تعداد موئی پاکس کے زیارت ست فیضیاب سپد ملات جمعہ مد نظر تھوس انتظامیہ طرف بہتر معقول انتظامات کرنے آم سب سے پہلی بات سبھی مسلمانوں کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بہت مبارکباد. آج میں یہاں کعبہ مرگ آنریبل چیئر پرسن وقت ڈاکٹر درخشان چاندرا بی صاحبہ کی ہدایت پہ آیا ہوں. یہاں پہ ہمارے کعبہ مرگ میں حال ہی میں انہوں نے یہاں دورہ بھی کیا تھا اور یہاں پہ جو مسجد شریف کی توسیع کا کام چل رہا ہے اس کا انہوں نے فاؤنڈیشن سٹون ڈالا ہوا ہے. اس کے علاوہ بھی انہوں نے موقع پر بھی کئی ہدایات دی ہے جو یہاں بھی شارٹ کمنگس ہیں ان کو بہت جلد دور کیا جائے گا. فار ایگزامپل یہاں پہ وضو گاہ ہے جہاں پہ وضو بناتے ہیں لوگ, اس کو ٹھیک کیا جائے گا. اس کے علاوہ ڈاکٹر درخشان چاندرا بی صاحبہ نے سارے احاطی کی لینڈ اسکیپنگ کے احکامات بھی صادر کیے ہیں. ڈیوڑی کو یہاں ڈیولپ کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ باہر بھی جو ہے علاقہ اس کو بھی ٹھیک کیا جا رہا ہے. یہاں پہ آپ نے ابھی ساؤنڈ سسٹم کا ذکر کیا تو آتے ہی یہ چیز میری نوٹس میں آئی اور میں ڈاکٹر صاحبہ سے اجازت لے کے انشاءاللہ اس کو جو فرائیڈے فالوئنگ ہے اس سے پہلے انشاءاللہ اس کو ٹھیک کیا جائے گا. سب سے پہلے یہاں کے لوگ جو ہے مبارکبادی کے مستحق ہے. جتنا والنٹیئرزم یہاں ہے وہ جے اینڈ کے میں مجھے نہیں لگتا
काबा मरग के बाहर आपको कहीं देखने को मिलेगा। लोग जितना यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं इस ज़ियारत शरीफ की फला बहबूदी के लिए, मुझे नहीं लगता कहीं और होता है ऐसा। और ऑनरेबल चेयरपर्सन साहब जब हाल ही में यहाँ आई थी तो बहुत खुश हुई थी यहाँ लोगों का जज्बा देख के, और हम उनको मुबारकबाद देते हैं। इसके अलावा लेकिन वक्फ पहली बार यहाँ, तो वक्फ ने आज तक मुझे नहीं लगता कुछ खास किया है, लेकिन आज के बाद और ईद मिलाद किस मौके सठाई कारवानी इस्लाम इंटरनेशनल तरफ कमरवारी पे त्रहगाम ताम अक जुलूस सज कर लूकन हंद एक बड़ तदाद शिरकत कर्म अत मौक पे कारवानी इस्लामी जम्मू कश्मीर सरबरा मौलाना गुराम रसूल खान के मौजूद। हर साल अल्लाह ताला का ये फजल एहसान है कि 2000 से मैं 1998 की बात कर रहा हूँ, 98 2000 से कंटिन्यू हमारे यहाँ मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रैलियाँ, जलसे, सिम्पोजियम, सेमिनार्स और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक चले आ रहे हैं। आप हर साल देखते थे कि इस रैली को मरकजी ऑफिस जो हमारा है शहीदगंज, वहाँ से मुनक़द किया जा रहा था तो, और फिर मरकज़ुल मदारिस में इसको इख्तिताम किया जाता है। इस साल हमने, हमारा ही एक मरकज़ है यहाँ मस्जिद जामिया मस्जिद अबूतराब, जो मरकज़ी मस्जिद आप सामने देख रहे हैं, इससे इंशाल्लाह इसका अहतमाम किया गया। ये यहाँ से निकलेगी इंशाल्लाह, मुख्तलिफ़ इलाकों से गुज़रते हुए इंशाल्लाह मरकज़ुल मदारिस पे इख्तिताम पज़ीर होगी। आज आप देख रहे हैं पूरी दुनिया में कोने कोने चप्पे चप्पे में हुज़ूर अलैहिस्सलाम की विलादत बासअदत के चर्चे खूब हो रहे हैं। एक वक्त था, एक दौर था कि लोग इसी सरजमीन पे कहते थे कि मीलाद का कोई सबूत नहीं और इसकी कोई हकीकत और हैसियत ही नहीं है, और ना ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने इसको सेलिब्रेट किया है। लेकिन आज अल्लाह ताला का ये फजल एहसान है कि हर इंसान, वो किसी भी मसलक मजहब से ताल्लुक़ रखने वाला हो, उसने हमारे पैगाम को सुना और यकीनी तौर इस पैगाम को वो सेलिब्रेट करने के लिए रात दिन कोशा हैं। और यही वजह कि आज आप देख रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग सड़कों पर हैं, लोग गाड़ियों में हैं, लोग जलसे कर रहे हैं, ज़ियारतों से सैराब हो रहे हैं। ये बहुत बड़ी बात है और हम इस बात की फरहत और राहत दिल में महसूस कर रहे हैं। बहुत सारे उलमाओं को यहाँ किया गया, लेकिन अभी भी जुमला उलमा है जो अभी भी बंद है, तो उनके लिए क्या कोई पहल की जा रही है? देखिए, आज ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकद्दस दिन है और जो भी उलमा किराम जेलों में बंद है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश है कि उनको भी फिलफोर रिहा किया जाए ताकि वो भी दीनी कामों में अपना अपना हाथ बटाएं। और दूसरी बात है कि जिन को रिहा किया गया तो उनका हम खैर मकदम दिल से करते हैं। देखिए, हर साल में हम 1000 से ज़िले वारमुलिस मज़ आव ईद मिलाद किस मौक पे जुलूस बरामद कर जुलूस मे मुख्तलिफ इदारन हंदो बच्चों तरफ शिरकत कर मकामी लूक जुलूस मौजूद जुलूस पुरमन तो बेहतर अंदाजस में मुनद कर बापत वर्मुल पुलिस तरफ प्रेत का इंतजाम कर आमुत अत मौक पे SSP वर्मुल तेज खुद मौजूद। अगरचे बज़ाहिर ये पैगंबर आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिर में तशरीफ़ लाए, तमाम नबियों के बाद तशरीफ़ लाए, लेकिन तमाम नबियों का मंबा और सरवजूद हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने खुद अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, लव ला का लमा खलकतुल अफलाक वल अर्दीन, ए मेरे महबूब, अगर मैं आपको पैदा न फरमाता तो न मैं आसमानों को बनाता न मैं ज़मीनों को बनाता। आसमानों और ज़मीनों को बनाने हर ईद की जड़ ही यही है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ ना लाते तो ये ईद भी ना होती, कोई ईद ही ना होती, तो वो तशरीफ़ लाए तो ये ईद तो हमारे लिए समझो कि हर ईद। बारामूला पुलिस और ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से हर मुमकिन वो इंतज़ाम किए गए हैं ताकि जो भी ज़ायरीन इस जुलूस का हिस्सा है वो अपना दीनी हक पूरे सुकून से और अमन से अदा कर पाए। हमारी यही कोशिश है कि हर शख्स जो आज के दिन में इस जुलूस में शिरकत कर रहा है वो खुश रहे, आबाद रहे, यही हमारे। ज़िले कुलगामिस मे आव ईद मिलाद किस मौक पे जुलूस बरामद कर मकामी लूक शामिल।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिंधिस यौम विलादत किस मौकस पे गोपालपुरा अछबल अनंत नागस मंज मिलाद जुलूस बरामद कर सवाद आशकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिंध तरफ शिरकत आई कर ईद मिलाद किस मौकस पे ओमपुरा बड़गमिस मं जुलूस बरामद कर मकामी लूको तरफ शिरकत आई कर जुलूस सपुद ओमपुरा पे शुरू तो नारकरा बटपार सपदन सैबु कपुद सपुद डीसी ऑफिस किन ईदगाह अंदर इख्तिताम पजीर मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ का नाम है कि हम अल्लाह का शुक्र करें और उसका जिक्र करें, उसकी हमद करें कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हमें अता फरमाया। और उसी सिलसिले में उसी शुक्र की नीयत से हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चर्चा करने के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का दुनिया को पता चले कि आज के दिन कोई आम ज़ात नहीं बल्कि महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। और इसी मुनासिबत से हमने जुलूस का अहतमाम किया है और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मसाजिद के लोग हैं, अवामुन्नास हैं, आशिकान रसूल हैं जो नबी की नातें पढ़ रहे हैं और यहाँ पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे लगा रहे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह का हमद कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र कर रहे हैं। और हमारी ये कोशिश रहेगी कि कहीं भी ट्रैफिक निज़ाम धरम भरम ना हो बल्कि बड़े मुनज़्ज़म अंदाज से डिसिप्लिन के साथ और नेकी की दावत देते हुए किताबें तकसीम करेंगे, कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें तकसीम करेंगे और साथ साथ मुसलमानों को ये पैगाम देंगे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक पर अमल करें और इसी में हमारी दुनिया और मिलाद किस मौके पे और आज जुरी अंदर ते इज्तिमा मुनक़द करने के दौरान सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश्रन आई यल जन लुकन पे जोर दिन से तम गसन इस्लामी तलीमातन पे अमल कर पानुन दुनियावी तो आखरत बेहतर बना हिंदुस्तान की तरक्की मुमकिन हो सकती है। यकीनन मुल्क भर में सहाफत के नाम पर कुछ नाम निहाद सहाफी और टीवी एंकर आजादी राय का गलत इस्तेमाल करते हुए रात दिन मजहबी मुनाफरत का जहर परोस रहे हैं जो हमारे भाईचारे और अमन के लिए खतरा है। हम हुकूमत हिंद और सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करते हैं कि इस पर राजौरी अंदर मिलाद किस मौकस पे गुजरमंडी इलाकस मज अ निजी इदार तरफ ब्लड डोनेशन कैंप मुनद कर दौरान मुख्तलिफ इलाकों पे आम तो लूको तरफ रजाकाराना तौर खूनकती पेश आव कर अत मौकस पे वन खूनकती पेश कर एमरजेंसी दौरान कीमती जू जान बचा मं मदद मिलन तो लुकन पजे बिना खौफ खूनकती पेश कर खूनकती कर बापत पजे महकम सेहत तरफ कें जानकारी या तरबती प्रोग्राम बेदारी प्रोग्राम मुनद कर ताकि लूक दिन कुन तौफ वर खूनकती। पिछले साल हमारे 50 यूनिट हमने इकट्ठे किए थे और इंशाल्लाह इस बार उम्मीद उससे डबल होने की है। और ये खून हमारी सोसाइटी में हर उस ज़रूरतमंद के लिए काम आएगा जो यहाँ पे हॉस्पिटल में हमारे ब्लड बैंक में जब भी कोई जाता है तो उसको उस टाइम दिक्कत ना आए। और वैसे भी हमारी मतलब हमारा जो जीएमसी में जो ब्लैक ब्लड बैंक है इन्होंने हमारे साथ काफ़ी अच्छे से तालमेल रख के कोऑपरेट करके यहाँ पे हमने ये ऑर्गेनाइज़ किया है। तो आने वाले टाइम में हम चाहेंगे कि बढ़ चढ़ के लोग इसमें हिस्सा लें और अपना रक्तदान करें, ब्लड डोनेट करें ताकि किसी के काम आ सके। हमारी ऑर्गेनाइजेशन है ये वेलफेयर के कामों में पेश रही है। आपको पता है कि कोविड-19 में भी हमने यहाँ पे चाहे वो लोगों को इमदाद पहुँचाने का काम रहा हो या फिर उसके अलावा हमें कहीं पे भी इलाज की ज़रूरत होती है किसी गरीब गुरबा को, यतीमों को, मस्किनों को कहीं भी ज़रूरत होती है तो ये मुस्लिम हैंड ऑर्गेनाइजेशन रजौरी में हमेशा पेश रही है। तो मैं इनकी जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है मुस्लिम हैंड की उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने वक्तन फोक्तन वेलफेयर के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जो 2018 में वजूद में आई थी और ये एक रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम चैरिटी और अवेयरनेस है। चैरिटी हम कई किस्म की करते हैं, हम बच्चों की पढ़ाई के लिए आगे आते हैं, हम नीडी लोगों के लिए आगे आते हैं,
और मेडिकली हम आपको बताएंगे। पहले हम लोगों को अवेयर करते हैं कि हमारी जो गवर्नमेंट की जो स्कीम्स है, जैसे आयुष्मान भारत है जिसको हम गोल्डन कार्ड के नाम से जाना जाता है, उसमें हम कैसे फैसिलिटीज़ अवेल कर सकते हैं, हम लोगों को अवेयर करते हैं कि पहले आप गोल्डन कार्ड यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छी गवर्नमेंट की एक फैसिलिटी है, और हम उसके बाद लोगों की यहाँ बेनिफिट करते हैं, लोगों की ऐसे मदद करते हैं कि उनकी ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिंग में जो खर्चा आता है वो मुस्लिम हैंड बियर करता है, और हमारे जो बहुत सारी फैमिलीज़ हैं जहाँ पे हमारे जो हम ब्रेड अर्नर्स नहीं है, वहाँ पे हम मंथली बेस पे ग्रॉसरी प्रोवाइड करते हैं। कोविड में आप लेके चलें, हमने अप्रॉक्सीमेटली अबोव 6 लाख हमने ग्रॉसरी प्रोवाइड की, और अभी तक हम मेडिकल लाइन में हम बात करें तो 30 लाख से अबोव मुस्लिम एंड अभी तक जो बेनिफिट दे चुका है लोगों को। और अभी हमारा ये जो ब्लड डोनेशन कैंप है, ये दूसरा साल है जिसको हमने ऑर्गेनाइज किया है, लेकिन मैं ये यहाँ पे हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन से एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि उनको अवेयरनेस कैंप्स गांव में लगाने चाहिए, गांव वालों को अवेयर करना चाहिए कि ब्लड देने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता, क्योंकि हम जनरली देखते हैं कि शहर के लोग आके आगे ब्लड देते हैं लेकिन गाँव के लोग पीछे रहते हैं। इसमें अवेयरनेस की ज़रूरत है, उनको बताने की ज़रूरत है ब्लड देने के बेनिफिट। मिलाद के इस मौके पर ठाव मीर वाइस मौलवी उमर फारूक सिंह तरफ राजौरी खदर श्रीनगर मजाक इदार कनकिन थान तथ मौके पर हूदव मीर वाइस मौलवी उमर फारूक सिंह तरफ लूकन मुबारकबाद पेश आव कर तो वन दुआ पैगम्बर आखर जमा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुंद पैगाम समझन तो तथ पे अमल कर लूकन तौफीक अता यून कर तथि वो तमो जशिश इदार कम कर बचन दुनवी तो दीनी तलीम तराहम यून कर। दिन के मौके पर तमाम अहलियान कश्मीर और मुसलमानों ने कश्मीर को मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमें सही मानों में उसवे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। हमारे लिए दूसरी इंतहाई खुशी की बात है कि आप देख रहे हैं कि नूर इस्लाम ओरिएंटल कॉलेज, आपको पता होना चाहिए कि 1318 में, यानी आज से 135 साल कबल ये जब इदारा पढ़ा, इसका नाम था इदारा तालीमुल कुरान व फिक्हे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बाद में ये इदारा आहिस्ता आहिस्ता बढ़ के फिर इस्लामिया हाई स्कूल और इंटर कॉलेज और हायर सेकेंडरी कैसे मकाम हासिल किया, शाखें हमारी चली फिर इस्लामाबाद से लेकर बीज ब्याड़ा तक बाकी मकाम पर। अल्लाह का फजल है कि आज इस मुबारक दिन के मौके पर ये जो हमारी बिल्डिंग है इसका संग बुनियाद रखने का मुझे शर्फ हासिल हुआ है, और हम तवक्का रखते हैं कि इंशाल्लाह इस इदारे से हमारे जहाँ जय्यद उलमा निकलेंगे, हुफाज निकलेंगे, आलिम निकलेंगे, इमाम निकलेंगे, वहीं हमारे इंशाल्लाह डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और जो हमारा बिल्कुल हमारा नौजवान जो बिल्कुल तालीम के नूर से आरास्ता